दोस्तों ये लड़का मजे से स्ट्रॉबेरी खाने वाला होता है, तभी ये लड़की देख उसे तुरंत मना कर देती है और जल्दी से भाग कर आती है और उसे एक वीडियो को दिखाने लगती है। इसमें दिखाया जा रहा होता है कि पानी में 1 चम्मच नमक डालकर स्ट्रॉबेरी को डालें तो पानी के अंदर ढेर सारे कीड़े चलने लगते हैं। मेरी तरह इन दोनों को भी इस वायरल वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता और ये इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए जल्दी से एक कटोरी में पानी और नमक को डालकर स्ट्रॉबेरी को भी डाल देते हैं। पर क्या सच में वीडियो में दिखाए अनुसार होगा? इसे देखने से पहले आप लोग दूध और शराब में से किसको पीना पसंद? मेरी तरह दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। ये तो सच में ढेर सारे कीड़े चलने लगे यार, कमाल है।